दोस्तों अमेज़न का जंगल दुनिया का सबसे बड़ा जंगल है जहां आपको करोड़ों जीव जंतु देखने को मिलेंगे जो अपने खतरनाक के कारण पूरी दुनिया भर में जाने जाते हैं। यूँ तो अमेज़न के जंगल में 17,000 से भी ज़्यादा पेड़ों की प्रजाति पाई जाती है, जिसमें केवल 30,000 से ज़्यादा कीड़ों की प्रजाति पाई जाती है। और अमेज़न के जंगल में की रिवर में आपको 5,000 से ज़्यादा मछलियों की प्रजाति पाई जाती है। और आपको जानकर हैरानी होगी कि अमेज़न के जंगल में आपको 3,000 से भी ज़्यादा मकड़ियों की प्रजाति पाई जाती है। इसलिए दोस्तों इस जंगल को दुनिया का सबसे खतरनाक जंगल का दर्जा मिला हुआ है। दोस्तों आज की वीडियो हम आपको दुनिया के अमेज़न के जंगल के 5 सबसे खतरनाक जीवों से मिलवाने जा रहे हैं, जिनको देखने के बाद शायद आप डर जाएंगे। तो दोस्तों बने रहिए वीडियो के अंत तक। उससे पहले आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए दोस्तों। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का इंटरेस्टिंग टॉपिक। नंबर 1 पर आता है बुलेट एंड चींटियां। आपने चींटियां तो बहुत सारी देखी होगी, लेकिन बुलेट एंड जैसी नहीं। बुलेट एंड एक छोटी चींटी होती है जो बहुत ही छोटी होती है, लेकिन इसके छोटे आकार पर आप ना जाइएगा क्योंकि यह बहुत ही खतरनाक चींटी होती है। दोस्तों इसका डंक बहुत ही खतरनाक होता है। इसके काटने से आपको किसी गोली लगने के समान दर्द होगा, इसलिए इसे शायद बुलेट एंड कहा जाता है। इसके काटने से बहुत असहनीय दर्द होता है जिसे सहना किसी इंसान के बस में नहीं। दोस्तों जब भी चींटी आपको काटेगी तो आपको बहुत ज्यादा दर्द होगा, जिससे आपकी मौत हो जाएगी। दोस्तों अमेज़न के जंगल में काफी मात्रा में पाए जाते हैं, इसलिए अमेज़न के जंगल में जब भी आप घूमने जाए तो चींटी से बहुत दूर रहेगा, क्यों ना ये चींटी आपकी क्या हालत करेगी आप सोच भी नहीं सकते। तो नंबर 2 बॉइल्ड वाटर रिवर। अमेज़न के जंगल में आपको कैसे नदी देखने को मिलेगा जिसका टेम्परेचर 110 से अधिक होता है, जिसमें कहा जाता है कि कहीं कहीं पानी आपको उबलता हुआ दिखाई देगा। यह पानी बहुत ही ज्यादा गर्म होता है। यहाँ के कुछ जनजाति लोग अगर किसी जनजाति की मौत हो जाती है तो उसकी बॉडी को जलाने और दफनाने के बजाय इस नदी में डाल देते हैं। उन जातियों का मानना है कि इसे नदी को स्वर्ग का दरवाजा माना जाता है। दोस्तों इस नदी का पानी इतना गर्म होता है कि कोई भी जीव यहाँ पर सरवाइव नहीं कर पाता, इसलिए इसे अमेज़न के सबसे खतरनाक चीजों में एक माना जाता है। नंबर 3 एनाकोंडा। दोस्तों आपने हॉलीवुड की मूवी में एनाकोंडा सांप आपने बहुत सारे देखे होंगे, जिसमें दिखाया गया है कि एक जगह पर बड़े बड़े सांप घूमते हुए दिखाई देते हैं। यह इंसानों को डायरेक्ट ही निगल लेते हैं, लेकिन असलियत में अमेज़न रेन फॉरेस्ट के जंगल में इतना बड़ा सांप तो नहीं पाया जाता। अमेज़न रेन फॉरेस्ट के जंगल में आपको एनाकोंडा की कई प्रजातियां देखने को मिलती है। उसकी लंबाई लगभग 30 फीट से 40 फीट तक होती है, जिनमें जहर तो नहीं पाया जाता, लेकिन यह सांप बहुत ही खतरनाक होते हैं। यह छोटे बड़े जानवरों को निकल लेते हैं। यह एक बार किसी जानवर को निगल ले तो वह 1 महीने तक कुछ नहीं खाते। दोस्तों आपको यहाँ अमेज़न के जंगल में दलदली व पानी स्थानों पर देखने को मिलते हैं, जो कि अमेज़न के जंगल को काफी खतरनाक बना देता है। नंबर 4 पॉइजन फ्रॉग। अमेज़न के रेन फॉरेस्ट में आपको लगभग 120 प्रकार के जहरीले मेंढक देखने को मिलते हैं। चटक सुनहरे रंग के मेंढक देखने में तो काफी सुंदर व आकर्षक लगते हैं, लेकिन मेंढक में लगभग 10 लोगों को मारने लायक जहर पाया जाता है। यहाँ कई कलर के आपको मेंढक देखने को मिलते हैं और यह बारिश के दिनों में बहुत ज्यादा दिखाई देते हैं। स्थानीय लोग या पर्यटन यहाँ जब भी घूमने आते हैं तो इस मेंढक को देखकर दूर चले जाते हैं, क्योंकि यह मेंढक बहुत ही ज्यादा जहरीला है, जो कि इंसानों को मौत के घाट उतार सकता है। नंबर 5 ईगल। अमेज़न के रेन फॉरेस्ट के जंगल में आपको एक ऐसा ईगल देखने को मिलेगा जो बेहद ही खतरनाक और फुर्तीला होता है। इसका साइज इतना बड़ा होता है कि यहाँ केवल इसका पंख ही 3 फीट से ज्यादा होता है और इसका वजन 5 किलो से 6 किलो तक होता है। यह अपने वजन से दुगने वजन को पंजे में लेकर उड़ सकता है। इसके कारण यह इसका फेवरेट शिकार बंदर को बनाता है, लेकिन इसकी प्रजाति धीरे धीरे विलुप्ति के कगार पर है। दोस्तों ये थे अमेज़न के जंगल में पाए जाने वाले 5 सबसे खतरनाक जीव। दोस्तों आशा करता हूँ आपको एक छोटी सी जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए दोस्तों। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल देन बाय।